आज हमने एस क्रॉस का रियर ब्रेक पैड रिप्लेस करेंगे। ये इसका एक्चुअली जेन्युइन में पूछा था तो अराउंड मेरे को बताए थे 6500 से कुछ बताए थे। तो मैं रेनॉल्ट का ही लाया हूँ। ये भी काफ़ी पुराना कंपनी, अच्छा है। और ये मेरे को मिला है 1500 रुपये में। इसको देखते हैं कैसा है। क्वालिटी वाइज तो देखा जाए तो ठीक ठाक है। ये है कि उसका जो साइड का सब क्लिप वगैरह जो रहता है इसमें नहीं दिया है, और ही पुराना क्लिप को लगाना होगा। एक्चुअली ये भी ठीक ठाक चलेगा। अगर इसका आधा भी चल जाएगा तो 2 ठो भी लगेगा, 3000 करीबन में हो जाएगा मेरा। और ऐसे में तो ये रेनॉल्ट का भी बहुत काफ़ी पुराना कंपनी है, अच्छा चलता है, इसका परफॉर्मेंस भी अच्छा है। बाकी इसको लेकर रिप्लेस करते हैं। एक्चुअली ये टाइम टू टाइम कराना चाहिए। जैसे एक तो नॉइज़ आता है पीछे का, डिस्क में जैसे घिसने से जैसे साउंड होता है ऐसे साउंड आता है, वो टाइम से ही करवाना चाहिए इसको, नहीं तो बाद में ज़्यादा प्रॉब्लम करेगा। चलिए इसको रिप्लेस करते हैं। कैसे क्या रिप्लेस करते हैं देखते हैं। एकदम खत्म हो गया। दोनों क्लिप ऐसे बैठाना होगा नया में, पुराना वाला निकाल के।
रबरटा ठीक से लगे तो ना रबरटा पूरा फसी तो भलसे गाड़ी जाने से तब ना आदमी देगा पैसा ना आदमी गैरेज में दुकान में खड़ा रहेगा तो पैसा देगा ना अबे वो